Green Opaline का DNA male ring number NS444 into Parblue Euwing Opaline DNA female ring number NS468। इनमें से जितने भी बच्चे निकलेंगे वो सब के सब ग्रीन Opaline और ग्रीन यूविंग Opaline निकलेंगे और वो सब के सब स्प्लिट पार्बलू होंगे। तो मजीद क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए ग्रीन और ब्लू को आपस में लगाया जाता है। लुटीनो Opaline की शानदार वर्किंग। लुटीनो Opaline का डीएनए मेल है रिंग नंबर NS312 into deck possible split eno DNA female ring number NS414। SF violet Opaline DNA male ring number NS315 into green Euwing Opaline split blue DNA female ring number NS440। इस जोड़े में से आपके पास ग्रीन Opaline ग्रीन यूविंग Opaline स्प्लिट ब्लू मेल फीमेल दोनों निकलेंगे। ब्लू Opaline और ब्लू यूविंग Opaline के नर निकलेंगे। ब्लू मिस्टी स्प्लिट Opaline DNA मेल रिंग नंबर NS499 into green Opaline split blue DNA female ring number NS456। ये जो यहाँ पे मेल है इसके माँ बाप ताहिर शेख साहब के घर के बर्ड हैं और वो उन्होंने जोड़ा गिफ्ट किया था कुरानंदाजी में ओकाशा भाई को। तो ये उनकी अमानत मेरे पास, उन्होंने कहा था शेख साहब आप ब्रीड करवाएं और आप मेरे लिए बेचें, तो ये पैसे उस भाई को जाने हैं, तो मैंने कहा ये वाजी करना जरूरी है। Parblue split pale fellow DNA male ring number 101 into violet pale fellow DNA female ring number 110। इस जोड़े में से आपके पास वायलेट पेल फेलो पारब्लू पेल फेलो कन्फर्म निकलेंगे। ब्लू स्प्लिट पेल फेलो पारब्लू स्प्लिट पेल फेलो दोबारा आएंगे। 4 तरह के बच्चे निकलेंगे इस जोड़े में से। ग्रीन यूविंग स्प्लिट Opaline स्प्लिट ब्लू स्प्लिट पेल फेलो DNA मेल रिंग नंबर NS408 into ब्लू पेल फेलो DNA फीमेल रिंग नंबर 168। जो ग्रीन यूविंग है इसका बाप था ग्रीन Opaline और इसकी माँ थी वायलेट यूविंग पेल फेलो। Parblue Dilute split Opaline DNA male ring number 63 into blue Opaline split Dilute DNA female ring number 09। इस जोड़े में से आपके पास ब्लू डाइल्यूट Opaline Parblue डाइल्यूट Opaline और दोबारा Opaline बच्चा आएगा जो कि स्प्लिट डाइल्यूट होगा। वेरी गुड क्वालिटी पे।